चिकन बुखारी राइस बना रहे हैं जो कि मिडिल ईस्ट की बहुत ही फेमस डिश है। ऑनियन, कैरेट, गार्लिक एंड रेज़न को सोते करें एक साथ। सोते करने के बाद इसमें 7 स्पाइस जो कि मार्केट से मिलता है, 7 स्पाइस का पैकेट को एज़ पर टेस्ट हम इसमें ऐड करेंगे। और इसके बाद हम इसको थोड़ा सा भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें टमाटो ब्लेंड किया हुआ डालेंगे। आप काट के भी डाल सकते हैं, हम ब्लेंड करके डाल रहे हैं। थोड़ी देर के लिए पकने देंगे इसको ताकि टमाटो ड्राई हो जाए और इसका मसाला रेडी हो जाए, ग्रेवी रेडी हो जाए इसकी। इसमें ऐड करेंगे पानी एज़ पर रिक्वायर राइस, क्योंकि हम बल्क क्वांटिटी में बना रहे हैं। अब इसमें हम राइस ऐड कर रहे हैं जो कि चिकन बुखारी राइस। चिकन हमने सेपरेट कुक किया है ओवन में। आप चाहें तो इसके साथ भी ऐड कर सकते हैं। ड्राई लेमन भी डाले हुए हैं इसमें, ड्राई लेमन, बे लीफ, तेज़ पत्ता। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे ताकि राइस मिक्स हो जाए अच्छी तरह। थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देंगे। अब ये तकरीबन दम के लिए तैयार है। इसके ऊपर फ्राइड ऑनियन, रेज़न और कैशू नट्स वगैरह इसके ऊपर स्प्रिंकल कर रहे हैं। ऑनियन जो कि हमने ब्राउन किया हुआ है ऑलरेडी। और कैरेट स्प्रिंकल कर दिया हमने ऊपर। ऑनियन, कैशू, ये देखें हम आपको दिखा रहे हैं। ब्राउन ऑनियन, रेज़न और कैशू नट्स। अब इसको हम दम दे रहे हैं जो कि 25 मिनट एटलीस्ट 20 से 25 मिनट हम इसको दम देंगे राइस को। ये देखें दम के बाद आफ्टर 20 मिनट ये राइस हमारे रेडी हो चुके हैं, ये बुखारी राइस। और अब हम चिकन जो कि बुखारी चिकन को हमने अलहदा सेपरेट ओवन में रोस्ट कर लिया है जो कि वो रेडी है। इसको जो हम आपको दिखा रहे हैं। और ये हमारा देखें
बुखारी चिकन राइस रेडी।